दोस्तों, मुन्ना खेलता हुआ अपनी सो रही मम्मी के मुंह में केमिकल डाल देता, जिससे मम्मी बदसूरत हो जाती है। बाद में मम्मी मुन्ना को पकड़कर उस पर केमिकल डालती है, जिससे वह चूहा बन जाता है। जब पापा घर आते और चूहा को देखते हैं तो उसके पीछे भागने लगते हैं और पकड़ लेते हैं। तभी मम्मी की हालत देखकर चूहा को छोड़ देते हैं। मम्मी पापा को सब कुछ बताती है और पापा मम्मी को केमिकल बना कर देते हैं, जिससे वो फिर से खूबसूरत बन जाती है। तभी मुन्ना के पीछे कुत्ता लग जाता है और मुन्ना अपने पापा को याद करके रोने लगता है। पापा मुन्ना को ढूंढने के लिए पोस्टर लगाते हैं। मुन्ना पोस्टर को देखकर अपने पापा के पास जाता है। पापा मुन्ना को पहचान जाते हैं और मुन्ना को घर ले जाते हैं और बाद में कुछ ऐसा करते हैं जिसे देखने से पहले आप अपने पापा से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और मुन्ना दवाई पीकर ठीक हो जाता है।